ये हमारे पास बोलेरो B6 है, जो BS6 गाड़ी है। ये शायद आप लोगों को मतलब पता होगा कि इसमें हम लोग को यूरिया DPF डालना होता है। अगर मान लीजिए कि इसमें DPF कम हो तो आपको कैसे पता चलेगा? उसको पता करने के लिए क्या है कि आपको बस ये इसका जो चाबी स्विच है इग्निशन, इसको आप ऑन कर दीजिए। इसको ऑन करने के बाद बीच वाला जो है आपका डिस्प्ले उसमें आ जाएगा। अभी इस गाड़ी में दिखा रहा है DEF लो है और नो स्टार्ट 2300 किलोमीटर। इसका मतलब है 2300 किलोमीटर चलने के बाद जितना मतलब बचा कुचा DPF है वो ख़त्म हो जाएगा और आपका गाड़ी वहाँ से चलेगा ही नहीं, मतलब वो गाड़ी स्टार्ट होगा ही नहीं। तो जब ऐसा मैसेज आ जाए तो आप तुरंत मतलब महिंद्रा के साथ कांटेक्ट कीजिए, डीलर के साथ, और या तो आप खुद से उसमें DPF ऑयल डाल लीजिए, नहीं तो आपको ये बहुत बड़ा इशू हो सकता है। उसको चेक करने के लिए मैं एक बार आपको फिर से दिखा देता हूँ। अभी तो मतलब इसका इग्निशन ऑन है, उसका इग्निशन को फिर से ऑफ कर देता हूँ, मतलब चाबी स्विच को फिर से ऑफ कर देता हूँ। फिर से मैं ऑन कर दूंगा, तब वो बीच वाला जो डिस्प्ले है, ये सामने वाला RPM और किलोमीटर वाला डिस्प्ले में नहीं, जो बीच में डिस्प्ले आता है। मैं ये फिर से आप लोगों को दोहरा रहा हूँ कि ये आपका BS6 गाड़ी है। ये BS6 गाड़ी के लिए मैं बता रहा हूँ। शायद सभी बोलेरो में ये नहीं होगा। ये BS6 बोलेरो है और इसमें ये वाला इशू है। मैं फिर से चाबी स्विच ऑन कर देता हूँ, इग्निशन ऑन कर दूंगा तो आप लोगों को दिखेगा वो मैसेज। ये देख लीजिए, इसमें आ गया है आपका। अभी इसमें शो होगा DEF लेवल लो, नो स्टार्ट 2300 किलोमीटर, यही है। अब जितना चलोगे वो घटता जाएगा। अब अगर इस गाड़ी को अगर अभी मैं फिर से 500 या 1000 किलोमीटर चलाऊंगा तो ये किलोमीटर फिर घटेगा। अगर मैं DPF को रिफ्यूल नहीं किया तो गाड़ी बंद हो जाएगा किसी ना किसी तरीके से। अभी तो नॉर्मल है, अभी गाड़ी आराम से आपका स्टार्ट हो जाएगा। गाड़ी स्टार्ट हो गया, कोई इश्यू नहीं है। मतलब ये मैसेज जब आता है तभी आप वो कीजिए। और दूसरी बात ये है, ये तो हम लोग का सीट बेल्ट वाला साइन है। अभी गाड़ी रुका हुआ है इसलिए मैं सीट बेल्ट नहीं लगाया हूँ, ये है। और उसके पास ये जो सिंबल है, ये सिंबल आ जाने से भी आपको पता होना चाहिए कि DPF गाड़ी का लो है। मतलब वो सिंबल आ जाने के टाइम पे ही आप मतलब DPF भर दीजिए, और तभी नहीं किया तो ये मैसेज आने के बाद तो आपको मतलब भरना ही है जैसे भी हो। मतलब अभी ये गाड़ी जैसे कि आपका 10,583 किलोमीटर चल गया है, तो इसको मतलब और 2300 किलोमीटर चलाऊंगा अभी, तो उसके बाद सारा कुछ DPF ख़त्म हो जाएगा और गाड़ी चलेगा ही नहीं। ये है आपका। इसको ऑन किया और ये मैसेज देख लीजिए, DEF लेवल लो, नो स्टार्ट 2300 किलोमीटर।